sector. Yesterday we talked in totality the economic reforms. Okay, so one by one, first I'll take agriculture reforms, then I'll go for industrial reform, and then service sector reforms, because reforms are very important for all of us. Are the slide visible? Are the slide visible? No, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. I hope it is now visible to all. So when we talk of economic reform, they are made up of majorly from three. They come from majorly from three sectors. That is agriculture sector, industrial sector, and service sector. And to overall, there are a number of other things like economic reform, banking reform, and other things, which are, we will cater in other lectures also. So today, because our agriculture is the backbone, and from agriculture, we directly move to service economy, as I told you, there are a lot of if and buts which should be catered. So for that reason, I am now, you know, first we will talk about agriculture, and then we'll move to industry, and later to service sector. And then we will see how from moving from directly from agriculture to service made India are still emerging economy or a developing economy, still not a developed economy. So somewhere this sector needs a boost now. So as you all are doing PhD, you all know we are, a lot of emphasis is given by this government for Make Up India, Startup India, we have one particular term, unicorn, the new startups are called unicorn. So number of policies are coming for these things. So we will talk about those things. Those are also part of reforms. Now, what is the significance of agriculture in India? Agriculture, I started with agriculture because it has greatest significance in Indian economy. Highest employment provider. That is where, 68% of the population is employed. Now 68% of a population, employable population, if employed in agriculture, means it is catering lot of employment. What is the present employment rate in India? Can anyone tell me? What is the present employment rate? Please tell me. Ma'am, no idea. Why no idea, beta? You all are economists, na, and that also doing PhD. Excuse me, ma'am, one second. Yes. जितने भी पीएचडी स्कॉलर्स बच्चे जुड़े हैं, सबसे पहले आप लोगों से बोला गया है कि आप लोग अपना कैम ऑन रखिए. प्लीज, आप लोगों ने कैम ऑन किया था, फिर क्या बंद कर दिया? मैं शेयर करने लगी और मुझे लगता है इन लोगों ने बंद कर दिया. तो अटेंडेंस कंसीडर नहीं होगी, आपको पता है ये. Now, for me, opening a cam is a bit tough because I am using lot of data in it, and my voice may shrill, but for you all, it is beneficial to open the camera. Now, the very simple question I have asked, that what is employment percentage of India? If you are not knowing, how you will do research and PhD? These are the burning issues. Acha, what is unemployment rate? I'm about 6%. Yes, from 7.1, it has come down to 6.8 or something. So the employment rate is around 43%. Okay. So these are the things you have to cater a lot. It is still getting it is shared, so I'll move to this part. So we were talking about, slides are visible now? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yeah. Yes, ma'am. Yeah.
यस मैम विजिबल हाँ व्हाट यस मैम विजिबल ओके नाउ क्लियर है मैम Yeah, first thing I talked about is highest employment provider. When the significance of agriculture is that it is highest employment provider. Second thing is that it address malnutrition and provide food security. You know, presently we have to go with all the policies of food security. Food security kyun zaruri hai? Can anyone tell me? Why food security is important? Ma'am, for providing food to the weaker section of India. Food security is very much important because we have to feed our very larger population. In Western countries, which are developed countries, there are a lot of problem with food production. But they can purchase it. In our country, you know, we have... Yeah. Affordable prices are also very big thing. And plus, we are a country who is benefited by Indo-Gangetic plain. So we are largest producer, we are benefit. So at least we should provide food security to our downtrodden. As I told you, that more than 50% of our population are below $3 a day. Do you know that around 60%+ of population in India is earning below $3 a day? जो $3 अ डे कमा रहा है उसके लिए फूड सिक्योरिटी कितनी इंपॉर्टेंट हो जाती है सो दैट वे एग्रीकल्चर इज इंपॉर्टेंट देन आर्गुमेंटिंग इकोनॉमिक ग्रोथ एग्रीकल्चर से इकोनॉमी ग्रो नहीं करती है दैट इज द बिगेस्ट फैक्ट एंड नो वन कैन डिनाई इट बट इट रिमेन्स स्टिल द हार्ट ऑफ एनी इकोनॉमी वाई एज आई टोल्ड यू It is employing highest. Secondly, it is for food security, addressing malnutrition problem. Thirdly, you know, during the time of pandemic, you saw the behavior of agriculture. जब सब lockdown था, तो इंडिया में क्या क्या नहीं lock हुआ था? Agriculture sector में. And it has a only positive growth of 3.4 or 8%. Isn't it? So somewhere, you know. There are trade-offs and we have to manage those trade-offs in economy. And we can never, never make a country prosper without if we neglect the you know the rights of our farmers. Now, let us talk about these reforms. The 1950 was the era of stagnation in agriculture because as I told you yesterday, that when we got independence in 50s, there were two models. One was Gandhian model of village cottage industry, a small sustainable model, which we are still thinking of. And the second was Nehruan model. On one side, we are going with privatization. That is nothing but the Nehruan model of coming up with huge and heavy industries. So emphasis was more on that. And us samay bahut garibi thi, akal padta tha. पानी और हर चीज की क्राइसिस थी तो एग्रीकल्चर में जब ग्रेट बंगाल फैमिन हुआ उसके बाद एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स में तेजी आई सो अ पीरियड मार्क बाय लिमिटेड और इनसिग्निफिकेंट ग्रोथ इन एग्रीकल्चर प्रोडक्शन लो ग्रोथ इन क्रॉप्स एंड ग्रेन क्योंकि हाई यील्डिंग वैरायटी ये सब चीजें नहीं थी फूड ग्रेन प्रोडक्शन वॉज ओनली 59.2 मिलियन टन एंड प्रेजेंटली इट इज आज की डेट में क्या है Please repeat the question. I am saying food grain while in 52 was 59.2 million ton. Aaj ki date mein kitne million ton hai food grain production? Ma'am, 298 million ton. Yes. Yeah. So these were the problems. And this led to our biggest reform in Indian history. That is Green Revolution. We had Green Revolution 1. We had Green Revolution 2. Then we have You know, white revolution of milk, then they also we had blue revolution for fishes. There are a number of yellow revolution for oilseed and pulses. So as a student of economics, these are the reformatory revolutions and one should know about it. So a good transition from stagnancy to high yield. Isi samay urea vagera, you know, fertilizer dala jata tha aur प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी दोनों बढ़ाई गई हाई यील्डिंग वैरायटीज भी इसी समय कुछ काफी इंट्रोड्यूस हुई और बिगेस्ट थिंग वाज दैट नंबर ऑफ बिग हाई टेक इरिगेशन प्रोजेक्ट्स वर लॉन्च
फूड सिक्योरिटी एंड रिड्यूस इंपोर्ट ऑफ फूड ग्रेन. हम फूड सिक्योरिटी की तरफ बढ़ने लगे, हम खुद प्रोड्यूस करने लगे और इंपोर्ट हमने धीरे धीरे कम कर दिया. सो दिस वॉज द एरा, फॉर दैट रीजन इट इज कॉल्ड ग्रीन रेवोल्यूशन, क्योंकि 70s to 80s में हमने अपना प्रोडक्शन काफी हद तक बढ़ाया था. देर वॉज ड्रास्टिक चेंज इन अवर प्रोडक्शन. 80 to 2000 surplus production and export. India had witnessed an era where we have aaj ki date mein bhi we have surplus, we are not deficit. During this period Indian transited from achieving just food security to surplus production. And the key highlights of this period are expanding cereal production jo ki bahut zyada ab ho gaya hai. Wheat and rice we are producing sufficiently. Now we are talking more about making oilseed and pulses. That is, though we tried to hit yellow revolution, but in the real sense, we could not make a yellow revolution successful. Though Professor M.S. Swaminathan, in number of his committees, has talked that India needs a very bad yellow revolution. You all know who is Professor M.S. Swaminathan? Yes, ma'am. Father of Indian agriculture. I have met him. His daughter Madurai Swaminathan was at Indira Gandhi Institute of Development Research, Mumbai also. And she still is. Now she is in WHO. So these are the things. Economic reform introduced that provide greater encouragement. Jab kisanon ki income badi to thoda encouragement aaya. Gaon ki sthitiyan sudhri. एग्रीकल्चर कमोडिटीज में डोमेस्टिक डिमांड बढ़ी, एक्सपोर्ट करना हमने शुरू किया, प्याज वगैरह का भी हमने एक्सपोर्ट शुरू किया. एंड देयर वर नंबर ऑफ आइटम्स व्हिच वी स्टार्टेड एक्सपोर्टिंग. एंड उससे भी बड़ी चीज हुई कि वी बिकेम यू नो अवर पॉपुलेशन, हम अपनी इंक्रीजिंग पॉपुलेशन को खिला सके, क्योंकि आफ्टर इंडिपेंडेंस वी हैव सीन अ बिग बूम इन अवर पॉपुलेशन. और उस इतनी बड़ी पॉपुलेशन को हम अपने आप फीड कर सके, ये भी एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है एग्रीकल्चर का. नाउ 2000 ऑनवर्ड देयर वर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, देयर वर टेक्नोलॉजिकल एनवायरमेंट्स एंड डिस्ट्रप्टिव ट्रांसफॉर्मेशन. तो बहुत सारे चेंजेस हुए 2000 के बाद, और वो होने की भी जरूरत इसलिए आई क्योंकि प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी स्पेशली इन द बेल्ट ऑफ हरियाणा एंड पंजाब एक तरह से स्टेगनेंट होने लगी. प्रोडक्शन बढ़ रहा था बिकॉज इनपुट वर इंक्रीजिंग, बट प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ रही थी. सो दैट वॉज अ बिग प्रॉब्लम. एंड फॉर दैट रीजन यू नो डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एग्रीकल्चर केम इन टू प्लेस. देन इट वॉज सीन दैट यू नो टू मेक एग्रीकल्चर प्रॉफिटेबल वी हैव टू थिंक बियॉन्ड सीरियल्स. सो हॉर्टिकल्चर इज वन ऑफ द वेरी वेरी प्रॉफिटेबल वेंचर. So it was thought of launching a national horticulture mission. And then we have green revolution in eastern India, which was not at that time. This is generally green revolution too. Then national mission on oilseed and oil palms. That is what I'm calling you as yellow revolution. Commodity exchange that helped in fair pricing by commodities. MSP and other were there. Small Farmers Agribusiness Consortium was formed in 1994. Again, this was a reform, a big reform, and that because जब हमने 1990 में economic reforms किया, that is liberalisation and open door, there was Dunkel proposal, GATT and trade and tariff agreements were there, और agriculture को open करने की बात नहीं हो रही थी. तो ये हुआ कि हमारे छोटे किसानों का हित स्टेक पे लग जाएगा. जस्ट टू इंश्योर दैट दैट दे आर नॉट एट स्टेक, द देन कांग्रेस गवर्नमेंट फॉर्म स्मॉल फार्मर्स एग्री बिजनेस कंस्टोरियम्स. हॉर्टिकल्चर मिशन फॉर नॉर्थ ईस्ट एंड हिमालयन स्टेट्स, बिकॉज जब हम हिल्स पे जाते हैं तो एप्पल एंड अदर फूड्स आर वेरी इजली, ड्राई फ्रूट बहुत ज्यादा होते हैं, तो उसको बूस्ट करने की बात आई कि एरिया स्पेसिफिक फार्मिंग की जाए. एंड देन अ वेरी वेरी यू नो बहुत ही ज्यादा बिग प्रोजेक्ट लॉन्च हुई थी आत्मा के नाम से इन 2004. इससे भी दैट इज एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट एजेंसी. आत्मा वॉज लॉन्च इन 2005. इन यूपी वी हैव डास्क, डाइवर्सिफाइड एग्रीकल्चर रिसर्च प्रोजेक्ट, अ वेरी मेगा प्रोजेक्ट
for all the districts. Similarly, Atma was for whole India. National e-governance plans in agriculture, that is how you can monitor and govern. National Food Security Mission was launched in 2007 because Millennium Development Goals were going on and world was having the crisis. So India talked that now we will अभी से हम इंश्योर करेंगे फूड सिक्योरिटी, ताकि आके आने वाले समय में ऐसा ना हो कि किसान जो है प्रॉफिटेबल फार्मिंग पे चला जाए और फूड सिक्योरिटी हमारे लिए एक क्वेश्चन मार्क बन जाए. और इसी से जुड़ा एक वाक्य आपको बताती हूँ. आई वॉज डूइंग सम मॉडलिंग इन वर्ल्ड बैंक, एक छोटे से माइनर की मॉडलिंग कर रहे थे, क्योंकि हाइड्रोलिक बाउंड्री में गांव की मॉडलिंग नहीं होती है, दो तीन गांव मिला के हाइड्रोलॉजिकल बाउंड्रीज होती हैं नहर के किनारे, तो उसको माइनर कहते हैं. और उस माइनर में कितना पानी आएगा, कौन कौन सी फसलें हो सकती हैं मिट्टी के हिसाब से. तो मैंने 10 क्रॉप किए वहां पे, एग्जिस्टिंग क्रॉपिंग इंटेंसिटी 154% थी. तो मैंने लीनियर प्रोग्रामिंग लगा के एक ऑप्टिमाइजेशन मॉडल बनाया जिसमें क्रॉपिंग इंटेंसिटी को 268% तक बढ़ाया जा सकता था, जायद क्रॉप लगाए जा सकते थे. दैट एंड आई वेंट टू प्रेजेंट दिस मॉडल एट सिंगापुर आल्सो. इस मॉडल को जब मैं कर रही थी तो बड़ी हंसी आई. व्हेन द फर्स्ट टाइम आई रन माय मॉडल, बिकॉज शुगर केन एंड पोटैटो आर टू क्रॉप्स विच आर हाईली प्रॉफिटेबल, तो मेरे मॉडल ने कहा कि यही दो क्रॉप ग्रो करिए, बाकी क्रॉप की कोई जरूरत नहीं है. बिगेस्ट बिकॉज माय ऑब्जेक्टिव वाज टू मैक्सिमाइज फार्मर्स प्रॉफिट, सो प्रॉफिट इन्हीं दो क्रॉप से आ रहा था. एंड दिस वाज अ फेलियर ऑफ माय मॉडल, बिकॉज व्हेन यू आर प्लानिंग समथिंग फॉर गवर्नमेंट यू हैव टू गो विद गवर्नमेंट पॉलिसीज. सो फूड सिक्योरिटी वाज वन ऑफ द पॉलिसी व्हिच आई हैड टू टेक केयर ऑफ, दैट a minimum amount, then I put some boundary condition like minimum इतनी जमीन में धान लगेगा, इतनी जमीन में चावल लगे, वो गेहूं लगेगा, क्योंकि किसान को खुद के खाने के लिए भी तो पैदा करना ही है. So those were the constraints with which I went and then I came up with 10 crops with boundary condition. So जब हम real life में modeling करते हैं तो बहुत से नई चीजें देखने को मिलती हैं और सीखने को मिलती हैं. तो फूड सिक्योरिटी इसीलिए लाई गई क्योंकि जब हॉर्टिकल्चर मिशन आया और बहुत सारी चीजें आई, डाइवर्सिफिकेशन की बात आई, तो अंदर से ये भी एक डर था कि ऐसा ना हो कि सारा फार्मर डाइवर्सिफाई कर जाए. लेकिन ऐसा होना इंडिया में इसलिए मुश्किल है क्योंकि हमारी लैंड होल्डिंग बहुत खराब है. 92% जो है स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर है, और उस केस में डाइवर्सिफाइड एग्रीकल्चर हो सकता है लेकिन फूड सिक्योरिटी रहेगी. छोटा किसान अपने खाने के लिए तो पैदा करेगा भले ही वो बेच ना पाए. नाउ राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, देन फॉर फार्मर्स दीज योजनास वर लेड डाउन. नेशनल क्रॉप इंश्योरेंस प्रोग्राम, बिकॉज देर वॉज लॉट ऑफ यू नो फ्लड ड्राउट्स, इतने सारे एरिया में सबसे ज्यादा नुकसान छोटे किसानों का होता है, और इन छोटे किसानों को कहीं ना कहीं यू हैव टू गिव देम सम लिवरेजेस बिकॉज फार्मिंग नो मोर इज अ प्रॉफिटेबल वेंचर. प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, देन परंपरागत कृषि विकास योजना, दीज आर द स्कीम्स विच आर लॉन्च. देन प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना इन 2016, रीजनल रूरल बैंक क्रेडिट रिफाइनेंस स्कीम फॉर स्मॉल क्रेडिट्स, नाबार्ड इज ऑल्सो ऑफरिंग नंबर ऑफ स्कीम्स टू दीज फार्मर्स. पायलट यूनिफाइड पैकेज इंश्योरेंस स्कीम, एग्रीकल्चर सेंटर फॉर एक्सीलेंस, बहुत से देर इज इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट विच हैज ओपन नंबर ऑफ एग्रीकल्चर एक्सीलेंस सेंटर्स. और ये सब आप लोगों को पता होना चाहिए. एपीएमसी फार्मर गो कैशलेस, उसके बाद ये रिफॉर्म से क्या है, अब हम ऑनलाइन बहुत सी सब्सिडी का फार्मर्स को दे रहे हैं, फार्मर को कैशलेस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इससे क्या क्या फायदे हो रहे हैं. कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लॉज रिवाइज किए गए हैं ताकि स्मॉल मीडियम फार्मर्स जो है वो मिलके जॉइंट फार्मिंग कर सकें. टैक्स इंसेंटिव एंड सोप दिए गए हैं. एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी 2018 में रिवाइज की गई है. प्रधानमंत्री अन्नदाता आय अशंक अभियान शुरू किया गया है इन फॉर्म ऑफ आशा, एंड नेशनल मिशन ऑन फूड प्रोसेसिंग. ये सब इतनी सारी रिफॉर्म योजनाएं हैं, प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना,
then Kusum Yojana, then amendment of essential commodity act. This is very important क्योंकि यही सब चीजें नए farm bill में आ रही थी जो कि मना किया गया. मंडी परिषद, अगर आप लोगों को मंडी परिषद की वर्किंग पता होगी तो देयर इज लॉट ऑफ मिडिल मैन इन द सिस्टम एंड दिस मिडिल मैन आर हाईली ईटिंग द प्रॉफिट ऑफ फार्मर. अगर मिडिल मैन हट जाए तो किसान का भी फायदा होगा, कंज्यूमर का भी फायदा होगा. एक्सपेंशन ऑफ फेडरल ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, अगर हम ऑनलाइन ट्रेडिंग शुरू कर दें तो भी मिडिल मैन हटेंगे. Investment of rupees 1 lakh crore for strengthening agriculture infrastructure. This is during pandemic that government has launched the initiative. Then comes Pradhan Mantri Krishi Mandhan Yojana. This is very important Yojana which has brought lot of agriculture reform. That is a minimum fixed pension of rupees 3,000 to be provided to eligible small and marginal farmer. On attaining the age of 60, ये एक बहुत बड़ी चीज है. और आप इससे ये चीज सोचिए कि बाहर की कंट्रीज में जैसे होता है ना, एक ओल्ड एज पे आपको एक पेंशन मिलने लगती है. कहीं ना कहीं यू नो द विजन ऑफ मोदी गवर्नमेंट, अ लॉन्ग टर्म विजन ऑफ न्यू टैक्स रेट स्लैब्स रिफॉर्म्स इज टू मेक यू नो हेल्थ एफोर्डेबल और सीनियर सिटीजन के लिए एफोर्डेबल इंफ्रास्ट्रक्चर कर दिया जाए. सो नंबर ऑफ थिंग्स बट इट विल बी अ लॉन्ग प्रोसेस जस्ट लाइक इन डेवलप्ड नेशन. द बेनिफिशियरी इज रिक्वायर्ड टू मेक अ मंथली कंट्रीब्यूशन बिटवीन रुपीज 55 to 200. नाउ दिस इज अ वेरी मार्जिनल कंट्रीब्यूशन. इफ अ पर्सन इज मेकिंग सच अ मार्जिनल कंट्रीब्यूशन एंड गेटिंग सम थिंग इन हैंड एट द एज ऑफ 60, आई थिंक दिस इज क्वाइट एडवाइजेबल. भाई हर चीज फ्री में नहीं दी जा सकती है, बट उसको amicable बनाया जा सकता है. The schemes aid to cover around 3 crore beneficiaries. A budgetary provision इसका दिया गया है. So now is the time that we should come out of thinking कि ये चीज़ free दे. Free देने से देश बर्बाद हो जाएगा. We cannot afford subsidy. Gas cylinder महंगा हो रहा है, आप सब परेशान हो रहे हैं. पर जिस दिन gas cylinder open market में आ गया, या जैसे हम लोगों के घर में piped gas line हो गई है. Gas has become very cheap. Piped gas line is very cheap than gas cylinder. It is around, I think, 24 or 28 rupees kg. And ek mahine mein 500-600 rupees ki matra kharch hoti hai in a family like us. So it is cheaper than the cylinder. So Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Yojana is also very important. Isme 10 million beneficiaries hai. Edible farmer receive rupees 6,000 in 3 installment. Pradhan Mantri Kisan Urja Suraksha Even Uthan Mahabhiyan. ये कुसुम के फॉर्म में है, ये भी किसानों के लिए है. दूसरा रिन्यूएबल एनर्जी के फॉर्म में आया है, जैसे यूज ऑफ सोलर एनर्जी, सोलर पावर, देन काउ डक्ट फॉर मेकिंग गोबर गैस प्लांट्स एंड ऑल. तो बहुत ज्यादा रिन्यूएबल एनर्जी पे भी किसान को कहा गया है, क्योंकि वहां पे हमारा बहुत सारा गार्बेज इकट्ठा होता है इन फॉर्म ऑफ यू नो सूखे पत्ते हैं, नाडिप कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट. इससे या तो आप खाद बनाइए या आप डिफरेंट टाइप की एनर्जी जनरेट करिए. सो दीज आर वेरी न्यू रिन्यूएबल स्कीम एंड वी नो दैट इवन हाउसेज आर नाउ कवर्ड विद सोलर स्कीम. तो ये बहुत एक अच्छी स्कीम है, बहुत एक जरूरी स्कीम है और ये रिफॉर्मेबल स्कीम्स है. उसके बाद ये जो बिल हमारा एक्ट आ रहा था उसमें भी ये सब चीजें थी. की हाइलाइट्स फॉर डी रेगुलराइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर कमोडिटीज लाइक सीलर पर्सेज ऑयल सीड ओनियन एंड पोटैटो. नाउ आई वुड लाइक अ डिबेट ऑन दिस पर्टिकुलर पार्ट. आप लोगों को क्या लगता है, क्योंकि सबसे बर्निंग चीज हमारे रिसर्चेस के लिए या इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिस्ट के लिए, श्रुति ओपन योर कैमरा, अदर स्टूडेंट प्लीज ओपन योर कैमरा, इज यू नो द किसान बिल विच हैज बीन मूव्ड ऑफ. इट वाज इन 2-3 पार्ट्स. व्हाट इज योर से ऑन इट, बताओ. मैम किसान बिल वापस नहीं होना चाहिए, इतना खराब नहीं था, पॉलिटिकल मामला पड़ा है, चुनाव है.
यस मैम, हाँ उसमें कुछ संशोधन हो सकते थे, जैसे कि कुछ हम उसमें मेन संशोधन मुझे लगता था मैम, जैसे एक तो उसपे एमएसपी पे लेकर के कुछ चीजें थी, हाँ वो हो सकती थी कुछ, लेकिन उसपे भी फिजिबल ये नहीं था कि एमएसपी पे जितनी मात्रा है सब ले सके सरकार, क्योंकि ये पॉसिबल ही नहीं है कि पूरा का पूरा खाद्यान्न सरकार खरीद सके, इतनी सब्सिडी नहीं दे सकती वो, तो वहां पर थोड़ा सा इशू समझ में आता था। दूसरा इशू मैम ये स्टोरेज को लेकर के था कि प्राइवेट कंपनियां आएंगी तो स्टोर नहीं करेंगी या बहुत महंगा होगा, तो उस इशू उस स्तर पे कुछ कहा जा सकता था, तो उसमें कई चीजें थी, लेकिन इसी तरह मतलब ये तो मैं जब आया था मैम ये बिल, तो मैं बड़ा खुश हुआ कि पिछले 10-15 सालों में एग्रीकल्चर को लेकर बहुत सारे काम हुए और उसमें जो रिकमेंडेशन थी वो सब बहुत सारी रिकमेंडेशन को उसमें समाहित करके ये बिल आया था, बट ये बैड लक रहा कि उसे पॉलिटिकली इतना उसंग से हुआ कि वो वापस हुआ। मैम बिल्कुल आई एग्री विद यू, और मे बी देखिए जिन्होंने आंदोलन किया वो सब बड़े किसान थे, छोटा किसान तो तब भी खेत में ही काम करता रहा, ना उसका बिल से फायदा है ना नुकसान है। मैम एक चीज और है कि बड़े किसानों पे ही आके सिमट रही है और मिडिल मैन पे सिमट रही है। हाँ बताए मैम, ये अपोज भी बड़े ही फार्मर्स ने ही किया था। हाँ हाँ मैम, ये मेनली पंजाब में ही था। यस आप देखें तो भारत के और जगहों से उतना विरोध नहीं हुआ, पंजाब में रीजन ये था कि एमएसपी पे वहां का किसान, पंजाब की गवर्नमेंट की सक्रियता कही है या वहां का जो भी, कि भारत में एफसीआई सबसे ज्यादा खाद्यान्न पंजाब और हरियाणा से खरीदती है, और यही कारण है कि वहां किसान उस पे ऊंचा सीधे प्रभावित हो रहे थे, जबकि खाद्यान्न उत्तर प्रदेश या बिहार या इन सब जगहों से उस ढंग से एमएसपी के माध्यम से एफसीआई के पास नहीं जाता, इसलिए यहाँ का किसान सीधा प्रभावित भी नहीं हुआ। यही मैं बताना चाहती हूँ कि इससे कारण ये भी बहुत बड़ा कारण रहा, जो दूसरी चीज मैम वो सक्षम थे, पैसे वाले थे, उन्होंने विरोध लड़के किया और वो कर पाए बस, और इसमें फिर हमारा देश एग्रीकल्चर में पीछे चला जाएगा, हमारी स्थितियां, हम ये नहीं कह रहे कि इसमें दिक्कतें नहीं थी, जो एक बहुत बड़ा कंसर्न था कि बड़े प्लेयर्स, इवन हम आपको सच बता रहे हैं, देयर आर प्लेसेस आई नो वेयर अडानी एंड अदर पीपल हैव ओपन बिग स्टोरेज स्टोर हाउसेस, उनका अल्टीमेट प्लान था कि वो खरीद लेंगे और बाद में बेचेंगे, लेकिन जब कंट्री में 50% प्लस पॉपुलेशन गरीब होती है तो इसमें मोनोपोली नहीं चल सकती, समझ रहे हैं, वो कितना ही बड़ा स्टोर हाउस बना ले किसान बेचेगा नहीं उनको, ओपन मार्केट पे किसान भी तो अकल रखता है, पहले तो वो खुद खाने के लिए रखता है तभी वो बेचता है, और फिर वो उनको बेच, अगर वो देखेगा कि वो कम दाम में खरीद रहे हैं वो क्यों लेगा भाई, आम आदमी भी तो जागरूक हो जाएगा खरीदने के लिए। आज देखिए आप सब्जी खरीदने जाते हैं, किसान को पता है कि जब ठंड की शुरुआत होती है या गर्मी की शुरुआत होती है उसी समय सबसे ज्यादा प्रॉफिट कमाया जाता है, तो कितने इस तरह के जागरूक किसान है जो स्मार्ट फार्मिंग करते हैं भाई। भिंडी इसमें एक चीज, अगर हम भिंडी खरीद, हाँ बोलिए, एक चीज और थी मैम कि जैसे कल आपके, कल दूसरे मैम का क्लास था, क्लास के बाद हम कई लोग जुड़े हुए थे, एक चीज और है मैम कि हम लोग फूड ग्रेन पे खर्च ही कितना करते हैं, हमारे टोटल कंजम्पशन का बहुत छोटा हिस्सा होता है, और उसमें मैम जो वीकर सेक्शन है या बीपीएल है या बॉर्डर लाइन पे है उनको तो हमारा जो पीडीएस प्रणाली है वो काफी हद तक सिक्योर कर ही देता है। मैं तो यहाँ तक देखा हूँ मैम कि बहुत सारे सक्षम लोगों ने पीडीएस प्रणाली के माध्यम से जो अनाज उठाया है उससे वो उसको उठाकर बेच करके बहुत सारे खर्चे अपने पूरा किए हैं, और दूसरी तरफ मैम जो मार्केट में अगर आप देखें फ्लॉज बहुत सारे हैं मैम। एक चीज और मैं बताऊं, मैं पिछले साल मैंने गेहूं लिया अपने लिए लिया और उसमें एमएसपी पे आसपास मैंने लिया और उसके एक महीने बाद खुले मार्केट में एमएसपी से सस्ता गेहूं बिका, तो उसका मतलब कि ये चीजें इतना मतलब ये जो इस चीज को इश्यू बना लिया जाता है फूड ग्रेन की प्राइस को लेकर के, तो ऐसा नहीं है कि
ये इसको थोड़ा सा तो कम से कम एक ऐसा वर्ग है जो उसको सच्चा में मैम इससे ज्यादा तो हम लोग साबुन शैम्पू पर खर्च कर डालते हैं महीने भर में जितना फूड ग्रेन पे खर्च करते हैं। एक बार में स्विगी करते हैं बच्चे तो 1000 रुपए का बिल आ जाता है, एक पिक्चर देखने चले जाते हैं हम लोग तो 2000 का बिल बन जाता है। यस मैम, तो ये बिल हमें बहुत पीछे ले जाएगा और यही सच्चाई है। और हम लोग इकोनॉमिस्ट है, कम से कम हमें सच्चाई देखनी पड़ेगी। अगर हम भी आग बंद कर लेंगे और उसको क्रिटिसाइज नहीं करेंगे, क्रिटिकली एंगल से नहीं देखेंगे, तो चीजें बहुत मुश्किल हो जाएंगी। आई नो प्राइवेटाइजेशन के अपने प्रॉब्लम्स है, प्राइवेटाइजेशन के लिए हमें एम्फसाइज करना चाहिए बेटर गवर्नेंस, ऐसे स्ट्रिंजेंट लॉ हो जहां पनिशेबल लॉ हो। आप अपने यहाँ लेबर को पैसा नहीं दे रहे हैं, ठीक है, आपको इतनी पेनल्टी लग गई, 3 बार आप पेनल्टी लगाइए, 4थी बार लेबर को सही तनख्वाह मिल जाएगी, सिंपल। तो हमारे यहाँ लॉ तो स्ट्रिंजेंट है नहीं, हमारे यहाँ तो अगर आप कोर्ट पे जाइए तो वही हालत है, 10 साल बाद जजमेंट आता है, एंड जस्टिस डिलेड इज नथिंग बट जस्टिस डिनाइड। तो कहानी दिक्कत है, हमारे यहाँ गवर्नेंस की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और ये जो ऑनलाइन और ये सब हो रहा है, आज किसान की या किसी कोई भी सब्सिडी डायरेक्ट खाता में जा रही है, मिडिलमैन को नहीं मिल रहा है, जिसके भी जाना है खाता। मैं गई थी, मैं अभी भी थोड़ा थोड़ा वर्ल्ड बैंक की कंसल्टेंट रहती हूँ किसी ना किसी प्रोजेक्ट में। तो बिफोर पैंडेमिक आई वेंट टू ललितपुर, बुंदेलखंड एरिया में काम चल रहा था, इरिगेशन की प्रोजेक्ट थी, बट इरिगेशन एंड एग्रीकल्चर दोनों को लिंक किया जाता है। तो वहां पे डीडीओ के ऑफिस से हम लोग डीडीओ के साथ ही निकले, तो कई जगह गांव में हमें सभा करनी थी और किसानों से पूछना था कि आप लोगों को क्या मिला, क्या नहीं मिला, क्या चाहते हैं, क्या नहीं मिला। तो और नई चीज ये हुई है कि हर चीज ऑनलाइन हो गई है, तो अगर उसको एक ट्यूबवेल लेना है या कोई भी चीज गवर्नमेंट के सब्सिडाइज रेट पे ट्रैक्टर लेना है, तो उसे ऑनलाइन रिक्विजिशन देनी होगी। और पहले 1800 या जितने आए होंगे वो फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिस पे होंगे, समझ रहे हैं आप? तो ये भी एक बहुत अच्छा तरीका है एनोमली को हटाने का, ये हो रहा है। अब वहां पे किसान को तो आता नहीं है वो करना, नेट चलाना। तो अब आपको बताएं वहां पे फार्मर क्या बोला जा रहा है, किसान मित्र या ये जो रखे जाते हैं, इनका काम है ये अपना मोबाइल लेके घूमते हैं, उनका पूरा फॉर्म भरते हैं और एक फॉर्म भरने का वो 20 रुपया लेते हैं। सोचिए भाई, किसान को नहीं भी आता है तो ही इज गेटिंग द सर्विस। तो कहीं ना कहीं इस तरह की चीजें आएंगी और हम डिजिटली अपनी पॉपुलेशन को अगर लिटरेट कर देंगे तो चीजें बहुत हद तक बदलेंगी। सो आई एम ऑल्सो ऑफेंडेड विद दिस बिल नॉट बीइंग पार्ट ऑफ अवर सिस्टम। नाउ डीरेगुलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर कमोडिटीज लाइक सीरियल, इसलिए डीरेगुलराइज कर रहे थे कि ज्यादा से ज्यादा अगर कोई प्रोड्यूस करके प्रॉफिट ले सकता है तो दीज वर ऑल प्रॉफिटेबल कमोडिटीज, अनलेस इट इज इन केस ऑफ इमरजेंसी अंडर द अमेंडेड रेगुलेशन देयर विल बी नो रिक्वायरमेंट ऑफ स्टोरिंग सर्टेन स्टॉक ऑफ दीज कमोडिटीज। Amendment to this act will allow farmer to engage the interstate trade. This was also very beneficial. Challenges will encourage creating a legal framework. ये जो मैं governance की बात कर रही हूँ, ये अगर हमारे system में हर area में बढ़ जाए तो economic reforms को एक बहुत बड़ा boost मिलेगा। Reforms with liberalized Indian agriculture encourage free market and reduce government intervention. ये तो कांग्रेस ने 1990 में यही काम किया था। आज हम कुछ नया नहीं कर रहे हैं, बस उसी को थोड़ा और बढ़ा रहे हैं, बट देयर इज लॉट ऑफ हल्ला गुल्ला। द ऑर्डिनेंस विल अलाउ फार्मर टू एंगेज विद प्रोसेसर एग्रीगेटर लार्ज रिटेलर एक्सपोर्टर और नेशनल इंटरनेशनल सिनेरियो में वो काम कर सकेंगे। दोज आर द थिंग्स वी हैव टू टॉक अबाउट।
₹10,000 crore फंड विल फोकस ऑन माइक्रो साइज फूड एंटरप्राइज, क्योंकि ये कहा जा रहा है केवल खेती बाड़ी करने से किसान नहीं बड़ा होगा, फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स लगाए, जैसे अगर वो ऑयल सीड्स पैदा कर रहा है तो साथ में वो तेल निकालने की वो लगा ले, प्रतापगढ़ वगैरह में आंवला होता है उसके प्रोसेसिंग यूनिट लगा लो, जो भी चीज करो उसका एक प्रोसेसिंग यूनिट लगा लो तो आप ज्यादा प्रॉस्पर करोगे. ₹1,500 crore, 1,000 crores will be used to support dairy infrastructure in the country. Because white revolution, we have come, अब कम से कम हमारे यहाँ दूध दही की किल्लत नहीं है. ₹4,000 crore will be used to promote herbal plants. Yes, आयुर्वेद का देखो कितना अच्छा वो आ रहा है. Focus agriculture which is expected to generate. Or these days, you know, we are more going towards not गेहूं और वो क्या खाते हैं, गेहूं की जगह वी आर नाउ प्रमोटिंग टू हैव बाजरा, जौ, ज्वार, रागी और मैं क्या खाती हूँ, सोया. तो ये सब हम अपनी डाइट में डाल रहे हैं जो कि पहले बेकार समझ के हटा दिए गए हैं. तो नाउ इट इज टू प्रमोट, और ये सब चीजें ज्यादा आसानी से पैदा हो सकती हैं. द बजट 2021 हैज आइडेंटिफाइड, याद होगा आपको कि पिछला बजट टोटल किस फार्मर्स फ्रेंडली बजट था, याद है? लास्ट बजट वॉज प्रो फार्मर, भूल गए होंगे आप लोग. द लास्ट बजट वॉज प्रो फार्मर बजट, बिकॉज आई गो फॉर बजट एनालिसिस एवरी ईयर, सो आई रिमेम्बर. द गवर्नमेंट अनाउंसेस प्लान टू लॉन्च कृषि उड़ान ऑन इंटरनेशनल एंड नेशनल रूट्स, फिश प्रोडक्शन टू बी इंक्रीज एंड देयर वर नंबर ऑफ इंसेंटिव्स given. Kusum scheme was launched that is spent to support 20 lakh farmers for setting up standalone solar pumps. Solar pump 6 lakh, अब तो कम हो गई है cost, अब तो 2 lakh में पड़ जाते हैं और around 6 hectare of land सींच सकते हैं और बिजली की जरूरत नहीं है. तो interiors में you can go, और घर की भी उससे बिजली होती है. और आज कल तो सोलर यूनिट घरों में, जैसे हमारे पास 3 kilowatt का है तो 1,65,000 के अराउंड मुझे पड़ेगा अगर मैं सोलर पैनल लगवा लूं, और हमारी बिजली जाड़े में तो जीरो ही रहेगी, उससे गर्मियों में थोड़ा बहुत बिल देना पड़ेगा. इवन आई एम थिंकिंग ऑफ, सो दैट इज व्हाट गवर्नमेंट इज प्रपोजिंग एंड दिस विल हेल्प, यू नो, जो इलेक्ट्रिसिटी की कमी है उसको भी कोप करेगा. प्लस हम रिन्यूएबल एनर्जी, सोलर एनर्जी इज अ रिन्यूएबल एनर्जी, उसकी तरफ बढ़ेंगे. Viability gap funding will be provided under Union Budget 2021 for setting up warehouses. Warehouses वगैरह बनेंगे. Then digital initiatives for agriculture. एक मैंने आपको बताया कि किसानों को ऑनलाइन अपने को रजिस्टर करना होगा खसरा खतौनी के साथ, और उसके बाद कोई भी सब्सिडी चाहिए तो उसे उसी के थ्रू आधार से लिंक मिलेगी. तो ई सागु इट प्रोवाइड एक्सपर्ट सजेशन टू फार्मर्स बाय ऑडियो विजुअल कम्युनिकेशन, टीवी के माध्यम, पहले भी हम जानते हैं चौपाल जैसे प्रोग्राम आते थे, अब भी आते हैं, कम्युनिटी रेडियो पे प्रोग्राम्स आते हैं, डिजिटल ग्रीन, सो देयर आर एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन यूजिंग ऑनलाइन वीडियोस दे कैन हैव. नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट बन गया है, ई हार्ट, ई नाम करके दिया है इन्होंने, लेकिन ई हार्ट्स बहुत पॉपुलर हो रही हैं, ई मार्केटिंग, ई किसान केंद्र, इस तरह से जहाँ पे ऑनलाइन बहुत सी उनको जानकारी मिलती है और फिर वो ट्रेडिंग भी सीख रहे हैं वहाँ पे. तो ये बहुत आजकल सारी जगह किसान जो है इंटरनेट पे प्राइस देख के अपना वो बेचना चाहता है, जैसे हम लोग स्टॉक एक्सचेंज के प्राइसेस देखते हैं, गोल्ड के प्राइसेस देखते हैं, उसी तरह किसान के लिए भी ये प्राइसेस देखना बहुत आसान हो गया है. किसान कॉल सेंटर्स आर देयर वेयर दे कैन टॉक विद एन एक्सपर्ट एंड ऑल. क्लास ले रही हूँ, थोड़ी देर में बात करूं. एग्रीकल्चर सब्सिडीज, नाउ एसोसिएटेड चैलेंजेस इन इंडियन एग्रीकल्चर, दीज चैलेंजेस कैन हेल्प यू टू, यू नो, do your research. So let us talk about subsidy, consumer policies, and let me first talk about it, and then we can, you know, have a debate on it. The first thing is agriculture
subsidies. I am against subsidy. Consumer oriented policy. Yes, we should have consumer oriented policy. We don't have consumer oriented policies. अभी हम कहते हैं कि 20 रुपए में आप consumer forward court में चले जाओ, पर अभी भी ऐसा होता नहीं है. Flawed agriculture marketing policy. Yes, agriculture marketing policies are very flouting. Marginal land holding. Yes, this is a biggest challenge of Indian agriculture. Slow agriculture growth rate. That is just because of low agriculture margins and profit and productivity and production and loyalty. So these are the issues. Now I would like you to speak on it. On the challenges, apart from them, what challenges you think? बताइए, agriculture में कितने सारे challenge हैं? आप लोग तो research student हैं, एक agriculture की problem ले लेंगे, 100 वो PhD हो सकती हैं. बताइए. Yes ma'am, क्या बताना है? मतलब कैसा challenges? नहीं, मैंने कुछ चैलेंजेस साइड किए हैं, इसके अपार्ट यू हैव इन माइंड अदर चैलेंजेस. आपने तो बहुत कुछ बताया, लेट अदर आल्सो से समथिंग. कुछ सोचते हो किस तरह से एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स लाई जा सकती हैं कंट्री में? व्हाट इज इन योर माइंड मैम? इलिटरेसी एक बड़ा इशू है, ये मुझे लगता है कि सिर्फ एग्रीकल्चर में नहीं है ये, मतलब जो अर्बन एरियाज हैं वहां पर भी ये प्रॉब्लम है कि जो लिटरेसी है भी जिन लोगों के पास, उनके पास एक इंसाइट नहीं है कि हम क्या चीज बेहतर है और क्या नहीं है. राइट मैम, पीपल आर एजुकेटेड बट नॉट लिटरेट. पीपल आर लिटरेट नॉट एजुकेटेड, रादर नॉट अवेयर. अवेयरनेस, एजुकेशन, इन सब की प्रॉब्लम है. Yes, ma'am. लेकिन एक बात बताओ बेटा, मैं गांव में घूमी हूँ, मैंने दिखा है किसान इज वेरी इंटेलिजेंट. वो आपकी बात सुनता है लेकिन करता वही है जहां उसको लगता है ठीक है. सो समवेयर उसके अंदर हमें अपना विश्वास जगाना होगा कि ये करोगे तो अच्छा होगा. यस मैम, प्रॉब्लम इज लैक ऑफ ट्रस्ट. यस मैम, ट्रस्ट की जो अभिजीत बनर्जी की मैम बुक थी, गवर्नमेंट के अंदर ट्रस्ट नहीं है. उन्होंने यही कहा था कि मतलब जो है लोग जो है सबसे ज्यादा ट्रस्ट अगर देखा जाए तो नर्स पे भी कर लेंगे बट पॉलिटिशियंस पे भी नहीं करते. तो मुझे लगता है लिटरेसी से पहले पॉलिटिशियंस पे ट्रस्ट क्यों नहीं करते, इस चीज पे रिसर्च करना चाहिए उन लोगों को. अगर आप ट्रस्ट इसलिए नहीं करते हैं, ट्रस्ट इसीलिए नहीं करते हैं क्योंकि हमारे सिस्टम में गवर्नेंस ट्रांसपेरेंसी की कमी है. करप्शन इज डीप रूटेड. यस मैम, आप किसी के पास जा रहे हो, आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो, आपको कितना दिल दुख दुख करता है. आप किसी से कोई चीज खरीद रहे हो, सही है नहीं है, ये है वो है, क्योंकि ट्रांसपेरेंसी नहीं है. जहां ट्रांसपेरेंसी, अभी देखिए आप ऑनलाइन शॉपिंग कितनी बढ़ गई है. यस मैम, लोगों का ट्रस्ट बढ़ा है ऑनलाइन शॉपिंग में. यस मैम, चीज नहीं समझ में आएगी वापस कर देंगे, पैसा रिफंड हो जाएगा. मैम लेकिन एक हाँ बताओ मैम, एक ये है कि अगर हम डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट से उन लोगों की ये सारी चीजें, मतलब डिमांड जब हम क्रिएट कर रहे हैं, मतलब डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट दे रहे हैं, वो लोग इस चीज की तरफ जा रहे हैं, तो हम अच्छी चीजों को इस तरह से क्यों नहीं प्रमोट कर पा रहे हैं जिस तरह से डिमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट दे रहे हैं कोई, अगर क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज के वेस्टेड इंटरेस्ट है. अगर गरीबी हट गई, किसान अमीर हो गया, तो हो सकता है वो ध्यान से वोट दे. आज हम और आप सोच के वोट देंगे. यस मैम, लेकिन आप देखिए किस तरह से गांव-गांव में वोटिंग होती है. तो यू नो, इफ यू हैव टू बिकम डेवलप्ड, यू हैव टू एजुकेट योर पीपल, एंड इफ यू हैव टू एजुकेट योर पीपल, देन पीपल विल डू द राइट वोट. हम नेगेटिव वोटिंग नहीं करते हैं, हम बाइकॉट नहीं करते हैं. क्यों? क्योंकि हम भले ही नेगेटिव वोटिंग कर दे, कोई जाके वोट और दे देगा, गवर्नमेंट फिर भी बन जाएगी. यस मैम, तो गवर्नेंस, ट्रांसपेरेंसी, करप्शन, दीज आर द रूट कॉजेस ऑफ एवरीथिंग एंड वी हैव टू कम अप विद इट. तो मैम, वी हैव टू मेक आवर सिस्टम स्ट्रक्चर.
या टेल मी मैम, एज एन इकोनॉमिस्ट अगर हम लोग अपने लेवल पे कुछ करना चाहें, जैसे अगर कहा जाता है अभिजीत बनर्जी का ही स्टेटमेंट था कि मतलब जो है अगर पॉलिटिक्स जो होती है वो एक्सटेंशन होती, अगर पॉलिटिक्स का एक्सटेंशन हो रहा तो वो इकोनॉमिक्स के थ्रू ही होगा, तो हम लोग इन सारी चीजों को अलग क्यों रख रहे हैं? अगर हम लोग करना चाहें तो क्या करें? जितने इकोनॉमिस्ट हैं वो लोगों को पॉलिटिक्स में आना चाहिए या उनको अपने लेवल पे ग्राउंड लेवल पर वर्क करना चाहिए, जैसे कि कर भी रहे हैं, आप भी हैं इंटरनेशनल लेवल पे कर रही हैं काम, मैक्रो लेवल पर है और ग्राउंड लेवल पर भी है आपका काम फूड सिक्योरिटी से रिलेटेड। बेटा इसी तरह धीरे धीरे काम होता, इस समय जो नीति आयोग है That is implementing number of thing, ठीक है ना? Yes, ma'am. लेकिन वही है, there are lot of projects, हमने तो awareness projects में भी रहे हैं, adoption projects में भी रहे, लेकिन वही बात आ जाती है ना कि जब आदमी को सबसे पहले रोटी दिखती है तो कहीं ना कहीं food, cloth and shelter जरूरी है, and that is the reason, you know, when Prime Minister Modi before bringing this changes, he brought what? उन्होंने किसान को वो देने की कोशिश की, घर देने की कोशिश की, किसान को ही नहीं, any downtrodden, घर देने की कोशिश की, fuel देने की कोशिश की, इसलिए की क्योंकि जब तक सर पे छत नहीं होगी, खाने को रोटी नहीं होगी, आदमी इससे ऊपर क्या कुछ सोच पाएगा? नहीं सोच पाएगा। तो पहले आपको अपनी जनता की बेसिक ने ये जो स्कीम आई है हेल्थ स्कीम फॉर डाउन ट्रोडन, 5 लाख तक का वो बीमा जो होता है जब बीमार आप पड़ते हैं, तो दीज आर द स्कीम्स, यू नो आयुष्मान योजना, तो ये दीज आर द स्कीम्स एक्चुअली, ये स्लो रिफॉर्म्स लाएंगी सिस्टम में, ये रातों रात कोई चेंज नहीं दिखेगा, बट द बेसिक आइडिया लाइज दैट कि एक आदमी की हम पहली जरूरत, भाई उसको बीमार पड़े उसको उसके पास इतना पैसा हो कि कम से कम इलाज करा सके, किसी भी स्कीम इंश्योरेंस स्कीम से कराए, घर एक होना चाहिए, खाने के लिए रोटी होनी चाहिए, पहनने के लिए कपड़ा होना चाहिए, isn't it? Yes, ma'am. Yes, ma'am. तब उसके आगे वो बात करेगा। सो दीज आर द स्ट्रक्चरल चेंजेस विद द गवर्नमेंट इज ब्रिंगिंग नाउ। इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर प्रोडक्टिविटी चैलेंजेस वी आर हैविंग, व्हाट आर दीज चैलेंजेस? आई हैव सॉर्टेड 169.6 मिलियन हेक्टेयर ऑफ इंडिया कल्टीवेटेड लैंडमास, तो हमारा काफी लैंडमास जो है कल्टीवेटेड नहीं है, और जो लैंडमास कल्टीवेटेड भी है उसकी प्रोडक्टिविटी अच्छी नहीं है, वो हमें बढ़ानी होगी। द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया टॉप रिसर्च इंस्टीट्यूट एक्स रिपोर्ट दैट नियरली 60% ऑफ द एग्रीकल्चर लैंड इज एट रिस्क। अब आप बताइए 60% लैंड अगर रिस्क पे है तो कितना बड़ा प्रॉब्लम है, ऊसर है, ये है, वो है, बहुत तरह की चीजें हैं। इंडिया यूजेस 13% ऑफ द वर्ल्ड एक्सट्रैक्टेड वाटर एंड 87% इज यूज फॉर इरिगेशन। तो देख लो, ये तो हमारी वाटर पॉलिसी में मैंने पता ही है कि सबसे ज्यादा हम इरिगेशन में पानी का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वाटर टेबल अगर रिचार्ज होती रहे तो ये एक समस्या नहीं होगी। इसीलिए अर्बन सिटीज में वेयर वी हैव कम अप विद कॉन्क्रीट जंगल्स वी आर टॉकिंग ऑफ रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर, ताकि वाटर टेबल नीचे ना जाए। डिक्लाइनिंग रेनफॉल ड्यूरिंग द मॉनसून, क्लाइमेट चेंज बहुत बुरा हो चुका है, इस बार हमने देखा कि ठंड लेट शुरू हुई और देर तक रही, सो देर आर लॉट ऑफ एनवायरमेंटल इश्यूज विच हैज टू बी कैटर्ड। 55% ऑफ द पॉपुलेशन इज एंगेज इन एग्रीकल्चर, अभी 55 है, पहले 68 थी, फार्म साइज इज वेरी स्मॉल, और इसमें हम कुछ भी चेंज नहीं कर पा रहे हैं, हम कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, या जैसे बीच में एक रिलायंस का मॉडल आया था अगर आप लोग को याद हो, रिलायंस फ्रेश करके स्टोर्स आए थे बेटा, उस पर डायरेक्ट किसान के साथ उन्होंने किया था कि आप क्वालिटी उगाओ और हम इतना आपको देंगे, और पूरा बीमा था, लेकिन फिर वही हुआ, तमाशा हुआ और रिलायंस स्टोर बंद कर दिए गए। अनएम्प्लॉयमेंट रोज फ्रॉम 9.5% टू 15.3% इन 2004-5, लेकिन अभी ये कम है, बट पेंडेमिक में ये काफी ज्यादा बढ़ गया था। सब्सिडीज टू फार्मर इंक्रीज मोर देन 8-fold,
सब्सिडीज हमने 1991 से 2006-7 में बहुत बढ़ाई, लेकिन रिकवरीज नहीं थी, इसलिए अभी सब्सिडीज खत्म करने की हो रही है. सब्सिडीज फॉर फूड ग्रेन ग्रू फ्रॉम 2.2 to 5%, इसीलिए हर तरफ सब्सिडी खत्म करने की बात हो रही है. इरीगेशन वाटर यूज एफिशिएंसी इज वेरी लो, यस दैट इज कॉल्ड कंजम्पटिव यूज ऑफ वाटर. इन इरीगेशन व्हेन वी यूज ऑप्टिमम वाटर इट इज कॉल्ड कंजम्पटिव यूज ऑफ वाटर. और मैंने जब वाटर सेक्टर में काम किया तो हमने देखा कि पानी की अपने यहाँ खेती में बहुत बर्बादी है. द इरीगेशन स्कीम्स जो हैं, जैसे कैनाल इरीगेशन है, तो हेड रीच के फार्मर का खेत तो हर समय डूबा ही रहता है पानी में, चाहे उससे प्रोडक्टिविटी कितनी कम हो जाए, और टेल पे पानी पहुंचता नहीं है. तो बहुत सारी समस्याएं हैं. दैट इज वाटर मैनेजमेंट इज वेरी पुअर इन कैनाल रीजन. आई वॉज विद एसोसिएट विद कैनाल एंड ग्राउंड वाटर एंड सरफेस वाटर, ऑल टाइप ऑफ वाटर. सो आई नो दीज पिन पॉइंटेड प्रॉब्लम्स ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर. 30% ऑफ द, हाँ ये भी बहुत बड़ी समस्या है, पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस. पोस्ट, जैसे आप देखिए कब किसी किसी साल आप सुनते होंगे टमाटर की फसल इतनी हो गई कि किसान ने टमाटर भेजने ट्रक भर के भेजने की बजाय उसको जमीन पे कुचल डाला. ऐसा क्यों हो रहा है? अगर हार्वेस्ट अच्छी हुई है तो प्रोसेसिंग यूनिट उसको बना के क्यों नहीं रख पा रहा है? क्यों नहीं हम उसको जुडिशियसली यूज कर पा रहे हैं? क्योंकि फसल के मामले में एक बहुत पुरानी सेइंग है कि जनरली यू नो व्हाट हैपेंड, हर तीसरे साल कोई प्रोडक्ट बहुत अच्छा प्रोडक्शन देती. द क्लाइमेट इज सच दैट, सो वी शुड बी रेडी विद दोज एक्सर्जेंसीज ना. करोड़ पीपल को आपको खाना देना है तो फूड सिक्योरिटी सिक्योर करनी है. 36 ये स्टेट्स यूनियन टेरिटरी और ये सब 2014 में हम फूड सिक्योरिटी मिशन लाए थे, ये सबको पता है. और ये फूड सिक्योरिटी बहुत जरूरी क्यों था ये भी पता है. सो स्लोली गवर्नमेंट इज मूविंग टुवर्ड्स सस्टेनिंग एंड ग्रोइंग इकोनॉमी डेवलपमेंट फॉर ऑल. दैट इज द टारगेट ऑफ इंडियन BJP government, direct benefit transfer, ensuring money in account, removing middlemen. तो ये जो किसान बिल आ रहा था वो middlemen को remove करने के लिए आ रहा था. So this is all from my side for agriculture. Now tell me what all you want to have. Next class we can go with industrial development and other things. Tell me. Now let us go for industrial reforms. Then we will go for service reforms. Now tell me do we had any industrial revolution in India? बताइए. नो मैम. मैम आई हैव क्यों 1991 में. हाँ बताइए. हाँ बताइए मैम. वी आर कंप्लीटली एग्जॉस्टेड टुडे, सो कुड यू प्लीज वाइंड अप क्लास. आई कैन वाइंड अप क्लास. लेट अस हैव अ स्मॉल डिस्कशन. एंड एक्चुअली मैम फर्स्ट वी अटेंडेड 2 hours of webinar, then RM classes of 90 minutes, then economics. So completely exhausted today. Yes, ma'am, she's right. We have been attending class since 11 a.m. in the morning. Beta, aaj mera routine sunogi? From 9:15 to 1:10, I took classes of research math, of quantitative techniques in my MIT University for PhD scholar. It was the first introductory class for them. So I took a 4-hour lecture for them. Then I had my lunch and other things. Then I recouped myself for you all. And again, I have to, you know, do some work for my kids, my own kids. So, okay, we will not go do, but we can do a small discussion type of thing. That will not make you exhausted. Okay.
अच्छा ये बताओ तुम पीए किस एरिया में करना चाहती हो? चलो मैम मैं इनिशियली आई थॉट ऑफ लेदर इंडस्ट्री बट नाउ आई चेंज माय थॉट एंड जंप टू शुगर इंडस्ट्री. Now, नहीं, वेरी गुड. इट यू नो पीएचडी में शुरू में बच्चे का यही हाल होता है. नो इशू बट माई टू क्वेश्चन आ रहे हैं. लेदर इंडस्ट्री क्यों लिया था, क्यों छोड़ा? शुगर इंडस्ट्री क्यों लोगी, मतलब छोड़ोगी तो बात की बात है. सच बताओ या झूठ? बिल्कुल सच बोलो. रिसर्च सच्चाई के धरातल पे होती है चाहे अब्सर्डी क्यों ना हो. एक्चुअली मैम लेदर इंडस्ट्री में पर्सनली इंटरेस्ट है. मुझे उसमें था एक कि कुछ ना कुछ तो करना है लेदर से रिलेटेड. और बट फिर जब उसका कुछ आर्टिकल्स पढ़े, पेपर्स पढ़े, तो डेटा कलेक्शन बहुत टफ था. और उसका नाम किस तरह का था तुमको लेदर इंडस्ट्री में? मैम एक्चुअली जिसमें मेहनत कम हो, सेकेंडरी डेटा बेसिस हो. बोलती जाओ फिर तुम्हें तरीका बताया ना. और बताओ. यस मैम. हाँ जानती हो मेरी एक स्टूडेंट है, वो पीएचडी छोड़ के चली गई. पर उसने क्या किया था, ये जो उन्नाव में बेल्ट है ना, लेदर बेल्ट. यस मैम. उसने कहा कि मैम ये गंगा को पल्यूट कर रहे हैं. टैनरी में तुम्हें पता ही है कितने लॉज और स्ट्रिंजेंट बनाया गया है टैनरी को, क्योंकि पॉल्यूशन. तो उसका ये कहना था कि क्यों ना ऐसी पॉलिसीज आए जिससे, जैसे कंपनीज सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है, हाँ जी, तो पॉल्यूशन पल्यूट ना करने के लिए उनकी सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाए. मैंने बाद में एक पेपर लिखा उस पर, क्योंकि वो बच्ची तो छोड़ के चली गई. तो वो ये काम कर रही थी. तुम लेदर पे भी काम कर सकती हो और शुगर पे भी सेम काम कर सकती हो, क्योंकि ये बहुत पोल्यूशन जनरेट करती है. और एक्चुअली मैम इंडियन इकोनॉमी लीस्ट इंटरेस्ट है. वाला डेटा तुमको पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड से मिल जाएगा. देखो तुमने कहा था ना आसानी से डेटा मिल जाए. तो ये जो पॉइंट सोर्सेज है, दीज आर कॉल्ड पॉइंट सोर्सेज. पॉइंट सोर्सेज वो होते हैं जहां पता है कि किस चीज से कहां पोल्यूशन आ रहा है. देयर आर टू टाइप्स ऑफ सोर्सेज, पॉइंट सोर्सेज एंड नॉन पॉइंट सोर्सेज फॉर पोल्यूशन. सो जनरली पॉइंट सोर्सेज आर नोन बट नॉन पॉइंट सोर्सेज आर नॉट नोन. तो पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में एक दिन मैं गई भी थी. उस समय ये जो आपके अभी चीफ कमिश्नर, इलेक्शन कमिश्नर है ना, पांडे जी, तो पांडे जी ने यहाँ पे बिल्कुल हाईटेक करा दिया है लखनऊ में. तो चूंकि मेरे यहाँ वो MBA में मेरे ही क्लास में एक एक दिन आते थे बच्चों को ऑपरेशन मैनेजमेंट पढ़ाने, उनको बड़ा पढ़ाने का शौक था. तो एक दिन बोले अल्पना जी चलिए मैं आपको पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड में जितना डिजिटाइजेशन मैंने कराया है और मॉनिटरिंग हम कैसे कर रहे हैं कि कोई इंडस्ट्री जैसे चोरी से रात में पानी छोड़ती है ना, वो भी आ जाता है. तो वो मुझे सब दिखाने ले गए थे. तो अभी सिस्टम बहुत इम्प्रूव कर गया है मॉनिटरिंग का. तो तुम पॉल्यूशन के साथ लिंक करके एनवायरमेंटल इकोनॉमिक्स पढ़ी है तुम लोग ने किसी ने? नो मैम. यस एनवायरमेंटल. हाँ तो ये तुम्हारी लिए बहुत अच्छा. एनवायरमेंटल इकोनॉमिक्स पे अगर काम करो तुम लोग तो ये सब चीजें उसमें आएंगी और बहुत अच्छे से, ये बहुत डिमांडिंग थीसिस हो जाएगी. एक्चुअली मैम आई डोंट हैव अ प्रॉपर नॉलेज बट आई हैव जस्ट साउंड नॉलेज ऑफ एनवायरमेंटल इकोनॉमिक्स. अरे आजकल NPTEL पे इतने कोर्सेज हैं. यस मैम. यस मैम. सारी नॉलेज आ जाएगी. नॉलेज क्या है इंडिया में, अब ई डिजिटाइजेशन इतना हो गया है कि नॉलेज क्रिएट करना, नॉलेज असेंबल करना कोई बड़ी चीज नहीं. मैम सूचनाएं तो खूब मिल जा रही है, नॉलेज नहीं मिल रहा है. सूचनाएं तो खूब मिल जा रही है, तथ्य मिल जा रहे हैं, नॉलेज नहीं हो पा रहा है. नहीं आपने NPTEL का कोई कोर्स किया? अच्छा मैं चल रहा है, मैं NPTEL की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे नॉर्मल वे से मैं बता रही हूँ. मैंने दो कोर्सेज किए IIT रुड़की के साथ डेटा एनालिटिक्स का, मैंने उसमें बहुत सीखा. आज मैं अपने यहाँ डेटा एनालिटिक्स ही पढ़ा रही हूँ. एक पेपर डेटा एनालिटिक्स एंड मॉडलिंग पढ़ा रही हूँ, दूसरा पेपर डेटा विजुअलाइजेशन पढ़ा रही हूँ. तो ऐसा नहीं है. और इस समय मैंने ऐसे ही बच्चों को ज्वाइन करवा दिया है बिजनेस एनालिटिक्स, वो IIT खड़गपुर का है. आप अगर रिनाउट कोर्सेस करते हैं तो यू रियली लर्न फ्रॉम, जैसे मेरे अब आप देखते हैं वेरियस टीचर्स लेक्चर लेने आती हैं, ठीक है,
गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से भी आती है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी से भी आती है, सबका नॉलेज देने का लेवल डिफरेंट होता है। कुछ बहुत अच्छा पढ़ाती है, कुछ बिल्कुल बेकार पढ़ा जाती है। तो उस हिसाब से आप, जैसे मैं एक एसोसिएशन चलाती हूँ, सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट एसोसिएशन, जिसमें हम लोग वर्कशॉप भी कराते हैं, कॉन्फ्रेंस, अभी फिफ्थ एनुअल कॉन्फ्रेंस होने वाली है, जिसमें 350-400 मेंबर हो चुके हैं, लाइफ मेंबर्स की बात कर रहे हैं। तो हमारा एक ऐसा ग्रुप बन जाता है कि किसी भी, हमारे उस फोरम में बहुत पीएचडी स्कॉलर है, उनको पता है अल्पना मैम के पास इस प्रॉब्लम से जाएंगे, ये सोल्यूशन मिल जाएंगे, बहुत बार बार से आते हैं, अब्रॉड से भी लोग उसमें जुड़े हुए हैं। तो आप लोग भी ऐसा कुछ कर सकते हैं। नॉलेज कोई छोटी सी चीज नहीं है। शरद खुद मेंबर है हमारे एसोसिएशन। मेरी और शरद की मुलाकात कहाँ हुई है? शरद पिछली कॉन्फ्रेंस में 11 बच्चों को लेके आए थे हमारे पास कि मैम इन सबको कॉन्फ्रेंस अटेंड कराइए, और अभी फिफ्थ कॉन्फ्रेंस होने वाली है 4 और 5 मार्च को। शरद के पास ब्रोशर और सब कुछ है, नहीं है तो आप हमसे मांग लीजिए। हैव माई फोन नंबर 3003802 वहां सब्सिडी मिलती है। क्या करें, हमने कहा लाओ एसोसिएशन में सब्सिडी देते रहे बच्चों को, क्या जाता है ना। तो इस समय हमारे जो सेक्रेटरी है, ही इज प्रोवोस्ट जेएनयू, प्रोफेसर शक्ति से। तो ये एसोसिएशन सिर्फ प्राइवेट नहीं है, ये मोस्टली गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से लोड कनेक्टेड है, ठीक है। तो अगर आप लोग इसके लाइफ मेंबर बनना होगा तो भी आप मुझे मैसेज कर देंगे, शरद बनवा देगा, हम बनवा देंगे डायरेक्ट मुझे। आजकल तो ऑनलाइन सिस्टम में पैसा पे करेंगे, मैं सर्टिफिकेट और ऐसे भेज दूंगी रोज। मैम एक और चीज पूछनी है, जो हमारी आरडीसी की मीटिंग होती है तो वहां पे भी कहीं ना कहीं एक फियर है कि वो हमारा टॉपिक रिजेक्ट ना कर दे, तो अभी हम उसमें ही अटके हुए हैं। देखो एक बात बताऊं, When I was doing PhD, I was also very young and small. मैं कानपुर यूनिवर्सिटी से स्टैटिस्टिक्स में MSc करके गई थी उत्कल यूनिवर्सिटी, बिकॉज माई हस्बैंड वॉज देयर। आई गॉट मैरिड वाइल आई वॉज डूइंग MSc, ठीक है। मैंने अपने हस्बैंड से कहा मुझे PhD करनी है, उन्होंने कहा PhD करनी है तो फेलोशिप ले लो, वरना PhD बेकार होती है। तो फेलोशिप के लिए, हाँ मतलब एक प्रोसेस होता है, तो हमने कहा ठीक है मैं रजिस्टर हो जाती हूँ। उसके बाद भाई पढ़ना भी तो पड़ता है, नेट और GRF, मेरा मैथमेटिकल साइंसेज CSIR करना था, तो हमने कहा उतने दिन के लिए हम कहीं रजिस्टर तो होना होगा। उत्कल यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रेशन के लिए गए और रजिस्टर हो गए, PhD करने लगे। मेरा 2 साल निकल गया, मेरा नेट नहीं निकला क्योंकि भाई नहीं कर पाए। तीसरी साल मेरा सब निकल गया, नेट, CSIR। अब CSIR इंटरव्यू देने गए, अब ये सोचा कि PhD, तो आप एक प्रपोजल लेके जाते हो CSIR में, है ना, अपना प्रोजेक्ट प्रपोजल लेके जाते हो जिसपे आप PhD करो, जो आपको डिफेंड करना होता है। 7 लोगों का पैनल था, इंटरव्यू पैनल ऑल इंडिया, देयर वर 26 इन मैथमेटिकल साइंसेस इंक्लूडिंग स्टैटिस्टिक्स एंड मैथमेटिक्स, ऑल इंडिया कंपटीशन है। मैं तो देख के ही डर गई, मैंने कहा सुनो इतने सारे पढ़े लिखे लोग साउथ से आए हैं, मेरा तो पक्का नहीं होगा। तो बोले तुम एग्जाम देने से पहले भाग क्यों रही हो, यू गो एंड डिफेंड योरसेल्फ, नहीं होगा तो PhD तो कर ही रही हो जाएगा तो यू विल हैव CSIR SRF विद यू। मैंने कहा ठीक है भाई मैं जा रही हूँ। अंदर गई, 7 का पैनल एंड दे स्टार्टेड ग्रिलिंग मी फॉर 45 मिनट्स, टेक्नोलॉजी क्या होती है, टेक्निकल चेंज क्या होता है, न्यूट्रल टेक्नोलॉजिकल चेंज क्या होता है, नॉन न्यूट्रल क्या होता है, प्रोडक्शन फंक्शन क्या होता है। माई PhD वॉज ऑन फ्रंटियर प्रोडक्शन फंक्शन, एफिशिएंसी मेजरमेंट, प्योर इकोनॉमिक्स वाले सब जानते हो एफिशिएंसी क्या होती है, इकोनॉमिक एफिशिएंसी, एलोकेटिव एफिशिएंसी, और उसको मेजर कैसे करते हैं, फ्रंटियर प्रोडक्शन फंक्शन से मेजर करते हैं। मैं स्टैट्स की स्टूडेंट, पढ़ा क्या रही थी, इकोनॉमिक्स, एंड कॉन्फिडेंटली आई वॉज गोइंग थ्रू। लास्ट में वन ऑफ देम सेड दैट जो कुछ तुम बोल रही हो ये सब, बिकॉज दैट टाइम फ्रंटियर वॉज वेरी न्यू, आज से आई डिड PhD that time it was 1997 में बुक भी नहीं थी फ्रंटियर प्रोडक्शन फंक्शन पे।
तो उन्होंने कहा ये सब बहुत ऐसे अभी रिसर्चेबल थिंग है, कुछ करवा नहीं पाओगी, तुमको क्यों पैसा दिया जाए। तो हमने बस एक बात कही, मैंने कहा सर यू फंड मी और यू डोंट फंड मी, आई हैव टेकन दिस प्रॉब्लम, आई एम कॉन्फिडेंट ऑफ डूइंग इट, आई विल डू इट, एंड वंस डन आई विल श्योरली सेंड इट द थीसिस टू यू, जस्ट गिव मी योर नेम एंड एड्रेस। दैट वॉज माई कॉन्फिडेंस इन द रूम। And the result was out, only two of us were selected. One was me and one was a guy from Kerala in maths. I was from statistics. तो जब आप RDC को फेस करते हो, मैं अपने बच्चों की भी आज सुबह यही काउंसलिंग की हूँ कि हमारे यहाँ इट इज कॉल्ड DRC, डिपार्टमेंटल रिसर्च कमेटी। तो हमने कहा जब RDC को फेस करो तो तुम पहले अपने आप को इतना थॉरो कर लो कि इसमें हम काम करेंगे, को इतने तरह के प्रश्न आएंगे, इतने तरह की दिक्कतें आएंगी, एंड आई विल ओवरकम इट एंड आई डू इट। जब तक ये कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, ये पैशन नहीं आएगा, तब तक काम नहीं हो पाएगा। अपने काम को यू हैव टू गिव द जस्टिफिकेशन ऑफ योर वर्क। आज मैंने उन लोगों को सिनॉप्सिस में क्या क्या होता है या एक ब्लूप्रिंट क्या होती है रिसर्च की बताई, तो उसमें एक पॉइंट होता है जस्टिफिकेशन ऑफ योर वर्क, और वो जितना ब्यूटीफुली आप कमेटी को बता पाएंगे उतना ही एक्सेप्टेबल आपका टॉपिक हो जाता है। समझे? यस मैम। और अपनी समस्याएं बताओ, हम तुम्हारी समस्या ही कैटर कर लेते हैं। और मैम जो भी मैंने सारा अभी तक पढ़ा था उसमें लेदर वाले में भी और शुगर वाले में भी बहुत सारे आर्टिकल और पेपर तो ऑलरेडी लिखे जा चुके हैं, तो मुझे ये भी समझ में नहीं आ रहा कि मैं उसमें न्यू क्या ऐड करूं। इसीलिए मैंने कहा ना कि मैक्सिमम आप लैंड कर सकती हो कि हम गंगा पे इतने दिनों से आप नमामि गंगे चला रहे हो, यू कैन सी द इम्पैक्ट ऑफ नमामि गंगे प्रोजेक्ट for these industries, it could be an impact assessment study, क्योंकि impact assessment चल तो रहा ही है नमामि गंगे का, पर आप रिसर्च के लिए आप अपने दो चार पॉइंट्स ले लो। Okay, but that is one thing I am suggesting. There can be ample amount of problems and solution. सबसे तरीका होता है यू नो फर्स्ट यू गो एंड सर्च व्हाट आर द बर्निंग इश्यूज ऑफ टुडे। जैसे बहुत सारे लोगों के लिए समय तो ये किसान रिफॉर्म्स जो बंद हो गई है यही एक इश्यू हो गया है कि इनकम कैसे एनहेंस होगी व्हेन एवरीथिंग इज एट प्लेट्यू लेवल। इसी तरह यू नो वेज एक्ट की प्रॉब्लम है हमारे यहाँ, अनएम्प्लॉयमेंट इस समय बूस्ट कर रहा है, पेंडेमिक में बहुत से बिजनेस मॉडल्स बदल गए हैं, अपॉर्चुनिटीज बदल गई हैं, फार्मास्यूटिकल के लिए एक अलग ही वो हो गया है, हमारे यहाँ फार्मेसी में कुछ नहीं होता है, हमारे इतने सारे पेटेंट फाइल होते हैं हमें मिलते नहीं है, क्यों? क्योंकि हम सिर्फ रिवर्स इंजीनियरिंग करते हैं, हम रियल रिसर्च नहीं करते हैं। तो बहुत सारे तरीके हैं रिसर्च करने के, सोचो और तब काम करो। मैम आई हैव लीस्ट इंटरेस्ट इन इंडियन इकोनॉमी स्पेशली इन एग्रीकल्चर, सो आई डोंट हैव टू गो विद दिस। डोंट गो फॉर इंडियन इकोनॉमी, वर्क फॉर ग्लोबल इकोनॉमी। देख लो ना अमेरिका में इन्फ्लेशन 40 इयर्स हाई है, फेड रेट बढ़ाने जा रहा है, सारा वर्ल्ड का स्टॉक एक्सचेंज गिरा पड़ा है, करो रिसर्च। प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो जाएगा। लो तुमने प्रॉब्लम मांगी, मैंने तुमको इतनी बड़ी ग्लोबल प्रॉब्लम दे दी, क्रिप्टो करेंसी नई ग्लोबल प्रॉब्लम, वर्चुअल मनी, साइबर फ्रॉड, एनपीए, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स ऑफ बैंक, नीरव मोदी जैसे लोग, कमी है काम की। मैम मुझे इंडस्ट्री में ही करना है, तो उसमें ही आप थोड़ा और सजेस्ट कर दीजिए। इंडस्ट्री में बहुत कुछ है मैम, प्रोडक्टिविटी और परफॉर्मेंस। अगर तुम लेदर इंडस्ट्री की ही निकालो, फ्रंटियर्स लगा प्रोडक्शन फंक्शन निकाल के, तो तुम मैं अभी एविएशन में करा रही हूँ फ्रंटियर प्रोडक्शन फंक्शन का,
मैंने इंडियन एविएशन इंडस्ट्री इज सिक, मैं अपनी एक पीएचडी स्कॉलर को एफिशिएंसी एनालिसिस ऑफ इंडियन एविएशन इंडस्ट्री करा रही पीएचडी, कोई काम नहीं हुआ इस पे। और डेटा खरीद लो सीएमआई से, सेंटर फॉर मॉनिटरिंग इंडियन इकोनॉमी, सीडी में डेटा आता है आजकल, तो मैं डेटा के लिए भी नहीं जाना पड़ेगा। और बोलो, सब चीज रेडीमेड मिल जाएगा, डाटा एनवलपमेंट एनालिसिस लगा लो, इतनी हाई एंड टेक्निक बता रही हूँ। ओके मैम, लेकिन पीएचडी इज नॉट अ पाई, इट्स नॉट अ केक वॉक। अगर पीएचडी में आपने अपने आप को जलाया नहीं तो लॉन्ग लाइफ में आप अपने को सस्टेन नहीं कर सकते, यू कैन नॉट ग्रो। मेरा क्या था, वेर एवर माई हस्बैंड यूज टू गेट ट्रांसफर, आई यूज टू लीव माई जॉब, एंड इन एवरी सिटी आई यूज टू गेट द जॉब अगेन, आई वुड हैव बीन, आई बिकम द एसेट एंड देन अगेन ही वाज ट्रांसफर्ड एंड आई यूज टू लीव द जॉब। In 2003, we decided to live in Lucknow. Then I had World Bank, but World Bank में touring इतनी थी, बच्चे छोटे थे, नहीं कर पा रही थी. Then I decided to go to a university system. And imagine at the age of 38, I became a full-fledged professor in 2010. At the age of 50, you know, I am at par with number of professors. तो पढ़ना पड़ता है, आज भी मैं पढ़ती हूँ, काम करना पड़ता है। अब इन्होंने, गुप्ता जी ने इतनी सारी एग्रीकल्चर की समस्याओं पे रोशनी डाली, तो कहीं ना कहीं इन्होंने पढ़ाई होगा, हवा में नहीं बोले हैं, सब कुछ सही बोले हैं, तो इसका मतलब ये बताता है कि इनको हैबिट है पढ़ने की। मैं जो कुछ बोल रही हूँ, मुझे हैबिट है पढ़ने की। और अगर आपको एकेडमिक्स में रहना है, पीएचडी करनी है, तो यू शुड बी अ ग्रेट रीडर, a reader and criticizer can only be a true academician. Anything else? मैम, प्रॉब्लम ज्यादातर हम लोगों के सामने ये है कि हम लोग एज रिसर्च स्कॉलर आ तो गए, लेकिन हम लोगों को ना तो प्रॉपर गाइडलाइन जैसे है क्या, ये कोर्स वर्क करने के बाद हम लोगों को क्वालिफाई करने के बाद टीचर मिलेंगे, सिनॉप्सिस वगैरह जमा करने के बाद फिर हम लोगों का काम शुरू होगा। है क्या कि हम सब, मैं तो फैकल्टी हूँ लेकिन बाकी सब लोग, या मैं भी हूँ, तो करके मैं सीधा आ गया, तो मैं इस समय भारतीय महाविद्यालय फरुखाबाद में अच्छा, असिस्टेंट अच्छा, प्रोफेसर हूँ 2018 से। अच्छा अच्छा, हाँ, हम तीन लोग हैं, मैम यहाँ फैकल्टी है यूनिवर्सिटी में ही, मैं हूँ, श्रुति जी है और श्याम देव जी है, कानपुर यूनिवर्सिटी की फैकल्टी हम लोग अलग अलग कॉलेज में। तो मैम है क्या कि सबके साथ, हम लोग के साथ भी ये प्रॉब्लम फेस होती है कि हम लोग जो चीजें, जैसे आप इस ढंग से डिस्कस कर रही हैं, अब जैसे आंचल है, ये लोग डिस्कस करने के लिए कोई हो तब तो दिशा मिले टॉपिक को लेकर के कुछ भी। तो अगर ये टीचर्स, जैसे पहले होता था आपके समय में या 2000 के आसपास, कि पहले हम टीचर से जाके बात कर लेते थे, टीचर एग्री कर जाते थे, तो फिर टीचर के साथ ही डिस्कस होता था टॉपिक को, चीजों को, वो आदमी एक दो महीने जब तक नहीं होता था तब तक पढ़ता तो टीचर सिनॉप्सिस बना देता था। अब यहाँ ये टीचर सिनॉप्सिस नहीं बना देता था, बनानी खुद पड़ती थी टीचर, टीचर बताते थे सिनॉप्सिस क्या होगी, कैसे होगी, उसमें कहाँ से पढ़ा जाए। और उस समय आदमी होता क्या, उसी यूनिवर्सिटी में लाइब्रेरी होती थी, जाके काम कर लेता था। अब यहाँ पे क्या है मैम कि सबके साथ ये, जैसे आंचल की प्रॉब्लम है, करिश्मा जी को काफी प्रॉब्लम, उससे कई बार डिस्कस हुआ, तो मैंने कहा मेरी बैचमेट है, पीएचडी की हुई है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से, तो उनका नंबर वगैरह दिया था, इन्हीं के टॉपिक पे रिलेटेड पीएचडी थी, तो प्रॉब्लम यही है। इसीलिए थोड़ा सा सब लोग यही, सबका भी क्वेश्चन आप बोलेंगे ना, सब लोग यही क्वेश्चन कहेंगे मैम टॉपिक कैसे डिसाइड हो, क्या हो, तो इस मामला यही है। जी, जो भी आप लोगों को आरएम पढ़ा रहा है, दैट इज रिसर्च मेथोडोलॉजी, उसमें ये चीजें कवर होती है। यस, जैसे आज हमने अपने बच्चों को हल्की से, पर टॉपिक अपने सब्जेक्ट का नहीं होता ना मैम, मैं वो तो बताते हैं कैसे क्या बनना है वो तो ठीक है, पर जहाँ विषय की बात आती है तो देखिए, आप जैसे लोग ही, अब हम इकोनॉमिक्स में हैं,
आप अपनी आप बताइए कि मैं इस दिशा में जाना चाहता हूँ, जैसे उसने उसने बताया कि मैं ये सोच रही हूँ, तो मैंने उससे पूछा क्यों छोड़ा, क्यों लिया और आगे क्या दिक्कतें हैं, या उसने शॉर्टकट बोला तो मैंने शॉर्टकट भी बता दिया, लेकिन शॉर्टकट से फायदा नहीं होना होता, नहीं होता, ये चीज कोई मतलब नहीं रखता उसका, कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि देखिए आज आप लर्न करके जाएंगे तो आप अपने बच्चों को अच्छा बताएंगे हम और आप क्यों पढ़ रहे हैं, मैंने क्यों सीखा, ताकि आज मैं जब डिलीवर करूं तो लोगों को मुझसे कुछ मिले, कम से कम वो जो एक घंटा मुझे दे रहे हैं अपना क्वालिटी टाइम, इट शुड बी क्वालिटी टाइम, यस मैम, तो वो स्पिरिट हो टीचर के अंदर, देन ओनली, मुझे अभी लास्ट ईयर ही अवार्ड मिला है, इसी तरह मैं हर जगह जा जाके लेक्चर देती हूँ, उन्होंने बेस्ट टीचर अवार्ड दिया है, मेरा कुछ नहीं होता है, मैं सिंपली कहती हूँ प्लीज अ टीचर हैज टू बी वेरी सिंपल, इवन इफ शी नोज एवरीथिंग शी हैज टू कम डाउन टू द लेवल ऑफ द स्टूडेंट टू टीच देम, अगर मैं अपना ज्ञान दिखा के आपको चली जाऊंगी तो आपका कोई फायदा नहीं होगा, अगर मैं आपकी समस्या को समझ के आगे बढ़ूंगी तो मेरे कुछ आपका फायदा होगा, कुछ मेरा फायदा होगा, इसीलिए मैं कह रही हूँ अगला क्लास में आप लोग अपनी अपनी प्रॉब्लम्स सोच के किस एरिया में क्या करना है, उसमें क्या आपको दिक्कत लग रही है, कर ले 15 मिनट का हम लोग डिस्कशन कर लेंगे, और बाकी अभी नेक्स्ट में अभी हम इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड सर्विस को करेंगे, फिर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, मैम अभी लास्ट के तो इंडस्ट्रियल पे तो एक मैम कुछ बात हुई है, लेकिन अभी ट्रेड और पब्लिक फाइनेंस, हाँ अभी वो भी हमें करना है, ट्रेड है, पब्लिक फाइनेंस, हाँ मेरे अभी 2 लेक्चर और है, तो किस पे है मैम अभी, हमको तो बस यही आपका यही शेड्यूल दे दिया गया था उसी पे है, अच्छा तो अभी फॉरेन ट्रेड पे शायद कल कौन सी यूनिट रह गई, मेरे को यूनिट 4 दी गई है बच्चों, मुझे यूनिट 4 दी गई है, पढ़ो यूनिट 4 इकोनॉमिक रिफॉर्म मैम, हाँ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, इसीलिए कल हमने इंडियन इकोनॉमिक रिफॉर्म पे बात की इन अ होलिस्टिक सेंस, आज सेक्टोरियल पे बात कर ली, कल और कर लेंगे, परसों बैंकिंग सेक्टर ले आएंगे और नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक वगैरह ले आएंगे और वो कर लेंगे, मेरे को यही पार्ट बताया गया था, तो आई विल कंप्लीट माय पार्ट, नो इश्यू विद दैट, बट अगर आप लोगों को अपनी क्वेरीज हो तो ले आइए, तो 15 मिनट आप अपनी क्वेरीज पे डिस्कस कर सकते हैं, इफ यू कैन गेट सम एमिकेबल सोल्यूशन फ्रॉम मी, बिकॉज मैं अपने ऑलरेडी 6 बच्चों की PhD सबमिट करा चुकी हूँ, 7वां करने वाला है, 8 अंडर में है, दुखी रहती हूँ दिन भर उसी से, प्लस पूरी यूनिवर्सिटी का RMQT ये कोर्स वर्क देखना होता है, तो बहुत सारे इफ एंड बट्स के साथ जी रही हूँ, आपसे प्रेरणा मिलेगी मैम, हम लोग थोड़ा आलसी हो गए हैं, देखिए मैं पहले बच्चे पालती रही क्योंकि बच्चे बड़े करने थे, अब बच्चे अपना अपना मतलब BSc में आ गए, छोटी वाली भी मेरी इस साल ग्रेजुएट हो जाएगी, तो उस फ्रंट से जब फ्री हुए तो एकेडमिक्स मन से करने लगे, सोचा आप दूसरे बच्चों को कुछ ज्ञान दे दें, अपने पढ़ा लिए, वैसे ज्ञान बांट देना चाहिए मैम, नहीं तो रखना नहीं चाहिए, जंग लग जाती है, हाँ मैम, किस जगह से मैम, राजाजीपुरम, हाँ मेरे एक मामा जी रहते हैं, मैं जाती रहती हूँ, आई स्टडी फ्रॉम लखनऊ यूनिवर्सिटी मैम, वेरी गुड, I studied BSc MSc from Kanpur University, my PhD from Utkal University, and my schooling from Calcutta. Because my father was also in defense. So that is all about of today. You all are too tired. Relax. But yes, please tomorrow come prepared with your problems also. Because I always believe in giving solutions rather than creating problems for you. Okay, so with this, good day, good luck. Thank you very much. Okay, thank you, ma'am. Thank you, ma'am.